وكلا وعد الله الحسنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين آمنت بالله صدق الله العظيم. بالانتهائي واجب الاحترام قبل صد احترام بزرگو بھائیو نوجوان ساتھیو, آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 7 سورۃ الاعراف کی 3 آیات مبارکہ, آیہ نمبر 85, 86 اور 87 یہ شامل ہے, اور یہ 11 رکوع ہے سورۃ الاعراف کا, کہ جس کا آدھا حصہ یہ 8ویں پارے کے آخر میں ہے اور بقیہ جو حصہ ہے وہ 9واں پارہ جو کہ کل انشاءاللہ العزیز مشت صحت و زندگی اس کے مطالعے کا آغاز ہوگا وہاں پر موجود ہے. اور سورۃ الاعراف کا یہ والا جو مقام ہے یہ اس سورہ کی مضامین کے اعتبار سے پیک کہلاتا ہے, کوہان ہے. اور اس مقام پر اللہ جل شانہ عمن والہ نے اپنے چند جلیل القدر پیغمبروں کا تذکرہ فرمایا ہے. اس سے پہلا جو رکوع گزرا رکوع نمبر 10, اس کے اندر جناب لوط علیہ الصلوۃ والسلام, اور اسی رکوع میں اس سے پہلے جناب صالح علیہ الصلوۃ والسلام, اور اس سے پہلے والے رکوع میں یعنی رکوع نمبر 9 کے اندر جناب ہود علیہ الصلوۃ والسلام, اور اس سے پہلے رکوع نمبر 8 کے اندر جناب نوح علیہ الصلوۃ والسلام, اور ان سے پہلے دوسرے رکوع سے جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے کا آغاز ہوا. اور آج کے درس میں شامل جو آیات مبارکہ ہیں اور یہ جو رکوع ہے یعنی رکوع نمبر 11, اس کے اندر جناب شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ ہے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ یہ وہ واحد پیغمبر ہیں کہ جن کو دو مختلف قوموں کی طرف بھیجا گیا. عام طور پر قرآن مجید کا اسلوب یہ ہے, یا اسلوب سے معلوم یہ ہوتا ہے, خاص طور پر قرآن مجید کی وہ صورتیں یا وہ مقامات کے جہاں پر انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات کا پے در پے تذکرہ ہے. مثال کے طور پر یہی سورۃ الاعراف ہے, اور اس کے آگے پارہ نمبر 12 کے اندر سورہ ہود ہے, وہاں پر انبیاء کا تذکرہ مسلسل ہے. اسی طرح سے سورہ شعراء ہے, انبیاء کا تذکرہ وہاں پر مسلسل ہے اور دیگر کچھ مقامات پر. تو ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کسی پیغمبر کا تعارف کروایا جاتا ہے تو وہاں پر ساتھ میں ان کا سٹیٹس لکھا ہوتا ہے کہ فلاں قوم سے. مثال کے طور پر جو اس حوالے سے جو سب سے زیادہ جو مشہور سورہ ہے وہ سورۃ الشعراء ہے. وہاں پر اللہ جل شانہ عمن والہ نے مثال کے طور پر قوم ہود کا تذکرہ فرمایا تو فرمایا کذبت اخاہ, کہ ان کا بھائی یعنی ان کی قوم میں سے تھے تو اس لیے ان کا بھائی ان کو کہا. اسی طرح سے جناب صالح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی یہی فرمایا کہ ان کے بھائی نے ان کو آ کر کے یہ دعوت دی, گویا کہ وہ بھی انہی کے قوم میں سے تھے. لیکن وہاں پر جب شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہوتا ہے سورۃ شعراء کا جو سیکنڈ لاسٹ سیکشن ہے, آخری سے پہلے والا رکوع ہے, وہاں پر شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اخوہم کا تذکرہ نہیں, بلکہ وہاں پر صرف اتنا کذب اصحاب الایکۃ المرسلین, اصحاب ایکا نے جھٹلایا. تو اس لیے علماء یہ فرماتے ہیں کہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو اصل میں دو مختلف قوموں اور قبیلوں کی طرف بھیجا گیا. ایک ہے ان میں سے مدین, مدین ان کی اپنی ہی قوم اور ان کا اپنا ہی قبیلہ تھا,
और ये वो जगह है कि जिसका तज़किरा सूरतुल कसस के अंदर मौजूद है कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने जब हिजरत फरमाई, जब फिरौन का जो लश्कर था उनका पीछा कर रहा था और उनको गिरफ्तार करने की कोशिश में था, वो वहां से जब उन्होंने हिजरत फरमाई और मदियन चले गए। अब मदियन में जिस शख्सियत ने उनका इस्तकबाल किया, जिस घर में ठहरे, वो जनाब शुएब अलैहिस्सलाम ही थे जिन्होंने बाद में जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में अपनी जो साहबजादी थी उसका निकाह भी पेश किया और कॉन्सिक्वेंटली जो शुएब अलैहिस्सलाम है वो मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर बने, तो उनके इस तरह से रिश्तेदारी भी कायम हो गई। तो मदियन जो है ये दरअसल शुएब अलैहिस्सलाम की अपनी अपना कबीला था और असहाब ऐका जो है ये अलग थे। तो वहां पर जब इनको भेजा गया तो गोया कि वो लोग इनकी बस्ती का हिस्सा शुएब अलैहिस्सलाम की बस्ती में से नहीं थे। तो इस तरह से शुएब अलैहिस्सलाम की ये खसूसियत। दूसरी बात यह है कि क्या इनके कोई मौजज़ात हैं? दीगर अम्बिया के कुछ मौजज़ात का तज़किरा है लेकिन शुएब अलैहिस्सलाम का तज़किरा जहाँ पर भी आता है वहाँ पर इनकी कौम की के अंदर जो बुराई पाई जाती थी उसका तज़किरा था, लेकिन इनके इस पासे के किसी मिरेकल का या मौजज़े का तज़किरा नहीं। तो उलमा ये फरमाते हैं कि इनका मौजज़ा इनकी खिताबत थी, इनकी जो फसाहत कलाम थी, इनका जो अंदाज़ दावत था वही इनका सबसे बड़ा मौजज़ा था। इसलिए शुएब अलैहिस्सलाम को खतीबुल अम्बिया कहा जाता है, यानी अम्बिया में से जो खिताबत आला दर्जे की थी शुएब अलैहिस्सलाम की। जिस वक्त ये अपनी कौम से खिताब करते थे तो एक अजीब सा उनके ऊपर सहर तारी हो जाता था, लेकिन अगर हम इमेजिन कर सके कि शुएब अलैहिस्सलाम की ऐसी शानदार फसाहत व बलागत से भरपूर खिताबत और उनका अंदाज़े दावत और अल्लाह जल्ला शानहु अम्मन वालहु का तारुफ और हक जल्ला शानहु के वजूद के ऊपर तलाई और उनका उस शहर के अंदर मुबतला हो जाना, लेकिन उसके बावजूद कौम का शुएब अलैहिस्सलाम की बात को ना मानना, किस कदर उनके दिल जंग आलूद थे और उनके ऊपर कुफल पड़े हुए थे, किस तरह से ताले पड़े हुए थे कि वो शुएब अलैहिस्सलाम की बात मान के नहीं दे रहे थे। यहाँ पर जो सूरतुल आराफ का जो रुकू नंबर 11 है उसकी आज के दरस में शामिल जो आयत मुबारका है आयत नंबर 85, 86 और 87 यहाँ पर मुकदमा है। इन शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के ऊपर क्या क्या एलिगेशन लगाए और क्या चीज़ें थी जिसकी वो इसलाह चाहते थे, यहाँ पर सिर्फ वो है जो कि आज हम तर्जमे से सीखेंगे। और कल जो है इंशाल्लाह अज़ीज़ जब नवें पारे का आगाज़ होगा तो वहाँ पर जो 11वें रुकू का बाकी हिस्सा है वहाँ पर उनकी कौम ने क्या जवाब दिया वो इंशाल्लाह अज़ीज़ कल हम वो सीखेंगे। वह इला मदियन अखाम शुएबा और मदियन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा अलैहिस्सलाम। खाला उन्होंने आके ये फरमाया या कौम ए मेरी कौम उबुदुल्लाह तुम इबादत करो अल्लाह की मालकुम इलाहिन गैर तुम्हारा नहीं है कोई भी खुदा गैर हो उसके अलावा। गोया कि हर नबी की सुन्नत यह है कि सबसे पहले आकर के अल्लाह का तारुफ पेश करे, तो यही दाई की सुन्नत होनी चाहिए, मुबल्लिग की सुन्नत होनी चाहिए कि वो सबसे पहले अल्लाह जल्ला शानहु अम्मन वालहु का तारुफ वो पेश करे, हक जल्ला शानहु की ज़ात आलिया के बारे में जो हकाइक हैं वो सामने रखे, उनकी सिफात को उनके महासिन को सामने रखे, अस्माई हुस्ना सामने रखे, ताकि जो अगला बंदा है वो किसी शिर्क में मुबतला है, कबायर में मुबतला है, वो गफलत में है, बेध्यानी में है, उसको पता नहीं है, तो सबसे पहले अल्लाह जल्ला शानहु अम्मन वालहु के तारुफ का जो नूर है उसकी बरकत से उसके सीने का जंग उतरे और उसके जो दरवाजे हैं बंद वो वाह हो जाए, खुल जाए, कम अज कम वो इतनी बड़ी जात के बारे में सोचने पे मजबूर हो जाए। जब वो इतनी बड़ी जात का तसव्वुर शुरू करेगा तो अब आपका काम आसान हो जाएगा। अब आप उनकी तरफ से जो भेजा गया पैगाम है याकर करीम सईदुल मुरसली हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की दावत का जो मनहज है अब आप उनके सामने वो रखें, तो ये अंदाज़े दावत है जो कुरान मजीद ने खुद सिखाया है। तो इससे कबल बाकी अम्बिया का जो अंदाज़े दावत था वो भी यही था कि सबसे पहले उनका या कौम ऐ मेरी कौम उबुदुल्लाह इबादत करो तुम अल्लाह की मालकुम मिन इलाहिन गैर उसके सिवा कोई माबूद नहीं है तुम्हारा, कद जाअतकुम बज़ीनतुम मिन रब्बिकुम यकीनन आ चुका है तुम्हारे पास बज़ीना दलील मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। अब यह बज़ीना कौन सा था जिसका शुएब अलैहिस्सलाम तज़किरा फरमाए कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास दलील तो आ चुकी है, क्या उन्होंने कोई मौजज़ा प्रेजेंट किया था? मौजज़े का तज़किरा तो यहाँ पर नहीं, तो दलील से क्या मुराद?
उलमा फरमाते हैं कि दलील से मुराद ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो उनको नियामतें दे रखी हैं, सर सबसे शादाब उनके इलाके थे और वो बहुत ज्यादा खुशहाल थे, साहिब सरवत लोग थे, आसपास के लोग जो हैं वो उनके पास नौकरियां तलाश करने के लिए आते थे, मुआश तलाश करने के लिए आते थे और इन लोगों को अपने माल दौलत के ऊपर बहुत फख्र था। अब ये एक बहुत बड़ी दलील होती है कि इंसान सोचे कि यार बाकिया लोग जब एक चीज से महरूम है तो हमारे पास ये कहां से आ गई। एक दलील है उसकी सोचने के लिए, जिसको कुरान मजीद कहता है इन्ना फी खल्क़ السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب। भाई जमीन और आसमान की तख्लीक में, दिन और रात के आने जाने में, कायनात के जर्रे जर्रे में बहुत बड़ी निशानी है अकल वालों के लिए। अब किस चीज की निशानी? भाई यही निशानी है ना कि पहचाने कि ये कौन सी जात है जिसके कब्जा कुदरत में ये सारा निजाम चल रहा है, दरख्तों के पत्तों पत्तों पर उसकी हुकूमत है और रेत के हर जर्रे पर उसकी हुकूमत है, कायनात के चप्पे चप्पे पर उसकी हुकूमत है, हवाओं फिजाओं पर उसकी हुकूमत है, हर चीज उसके ताबे और मुसख़र है, इंसान की हर सांस पर उसी का हुक्म चलता है। तो इंसान ये सोचेगा, असल अकल यही है, दीन कहता है ये असल अकल इसी को है, अल्लाह की जात के बारे में गौर व फिक्र करने को कुरान सुन्नत अकल का नाम देते हैं कि अकल वाले ये लोग, ये नहीं कि दो से चार, एक फैक्ट्री से दो, दो से चार फैक्ट्री, बिलियंस ऑफ डॉलर्स को इकट्ठा कर लेना, शानदार बिल्डिंग बना लेना, तो इंसान कहे कि यार ये इंटेलेक्ट है, ये असल दानिश्वरी है, ये दानिशमंद लोग हैं, इन्होंने सही तरीके से पैसे को संभाले और सही इस्तेमाल किए इन्होंने पैसे का, तो ये कम अकली है उस शख्स की जो इसको अकलमंदी कहे। तो कुरान मजीद तो असल अकलमंदी इसी को कह रहे हैं कि भाई तुम अल्लाह की जात को पहचान जाओगे, अपना मकसद जिंदगी को पहचान जाओगे तो समझो कि तुम अकलमंदों में शुमार होगे। असल अकल ये है। तो शेख अल सत्त वस्सलाम ने उनके सामने सीधे सीधा एक दावा रखा कि तुम अल्लाह के सिवा किसी को रब ना मानो, वही तुम्हारा रब है। दावा रखा, फरमाया कि अब दलील क्या है? भजिया तुम्हें रब्बे को, दलील तो तुम्हारे रब के पास से तुम्हारी आ चुकी है, तुम्हारा अपना वजूद इस बात की दलील है कि कोई बहुत बड़ी जात है जो तुम्हें कंट्रोल कर रही है। अब क्या है उस जात की तरफ से हुक्म किया है तुम्हारे लिए वजीफा है जिंदगी? फरमाया कि भाई ये दो तीन चीजें हैं तुम्हारे अंदर, वो ठीक कर लो। पहली चीज क्या है? फाउफुल कैल वल मीजान, तुम कैल और मीजान को पूरा करो। कैल कहते हैं माप को या पैमाइश को, मीजान कहते हैं वजन को, वेट को, यानी जो चीजों की तिजारत होती है उसके दो अंदाज होते हैं। बात चीजें ऐसी होती हैं जो माप करके दी जाती है, बात चीजें ऐसी होती हैं जो तोल करके दी जाती है। जो माप करके दी जाती है उनको कहते हैं मकीली फिकी इस्तलाह, और जो चीजें तोल के दी जाती है उनको कहते हैं मौजूनी। तो फरमाया कि तुम अपने कैल को और मीजान को पूरा रखो। कोई चीज तुम तोल के देते हो तब भी जुल्म और ज्यादती ना करो, पैमाइश करके देते हो, माप के देते हो तब भी जुल्म और ज्यादती मत करो। तो इनकी कौम गोया के नाप तोल में की कमी की बीमारी के अंदर मुबतला थी, और कुरान मजीद ने इसको इंडिकेट कई सारे मकाम पर किया, जहां जहां पर भी शेव अली सलाम की कौम का तस्कर है तकरीबन वहां पर मौजूद है। एक्सेप्ट ये कि सूरतुल कसस जो है वहां पर सिर्फ शेव अली सलाम का और उनके घर वालों का तस्कर, उनकी कौम का तस्करा नहीं, लिहाजा वहां पर आपको इनकी कौम की ये बुराई नहीं मिलेगी। लेकिन बाकी मकाम पर जैसे सूरह आराफ है और खासुल खास जो सूरह शुआरा है जिसका मैंने थोड़ी देर पहले हवाला दिया, वहां पर उनकी कौम की इस बुराई का तस्कर है कि वो नाप तोल की कमी की बीमारी के अंदर मुब्तला थे। और आखिर करीम सईदुल मुरसलीन हुजूर पाक रिसत वस्सलाम ने फरमाया कि जब किसी कोई कौम जो है वो ज़कात को देना बंद कर देती है तो रब्बुल इज्जत बारिशों को रोक लेते, जब कोई कौम नाप तोल की कमी के अंदर मुब्तला हो जाती है इस बीमारी के अंदर तो अल्लाह सब्जे को उस पर बंद कर देते, जमीनें उनके पास सरखेज होती। आज हम देखें अपने मुल्क की मिसाल अगर हम लें, क्या पंजाब क्या सिंध, लंबी एकड़ों पर फैले हुए जो है वो सरखेज जमीनें मौजूद हैं और किसान भी मौजूद है, मेहनत भी मौजूद है, मालिकान भी मौजूद है, बड़े बड़े जिम्मेदार हैं, सीना चौड़ा करके चलते हैं, थानों को जेब में डाल के चलते हैं, वकीलों को जेब में डाल के चलते हैं और क्या रोक धाप के साथ चलते हैं, लंबी लंबी गाड़ियां, एकड़ों पर फसलें उनकी मौजूद है, लेकिन जक़ात ना देते हैं ना ही जक़ात का मसला मालूम करते, और अहले इल्म से तो उनको वैसे ही नफरत होती। और जबकि हकीकत वादी अगर तहकीकी निगाह से देखा जाए तो इनमें से अक्सर बेशतर की जमीनें वैसे ही उछरी और उछरी नहीं है, इनमें से अक्सर बेशतर की जमीनें, क्योंकि वही मालिक नहीं है, इनकी जमीनें तो वो हैं जो एकड़ों की जमीनें इनके अबाव अजदाद को दो तीन नस्लें ऊपर जाए, तो ये मालिक थे ही नहीं।
अंग्रेज ने इनको दी थी जब इन्होंने मुजाहिदीन को पकड़ाया था, जंगे आजादी के जो मुजाहिदीन थे जो हिंदुस्तान की आजादी के लिए लड़ रहे थे, अंग्रेज ने इनको टिक्के दिए थे, इनको जमीनें दी थी, इनको सोना दिया था। तो इनकी तीसरी नस्ल इस वक्त जनाब बड़े बड़े गद्दी नशीन बन के बैठे हुए और सियासत में हर चीज में हर मामले में इनका असर रसूख है। तो असल इनका चेहरा ये है। तो ज़कात का तो तसव्वुर ही नहीं है, इस मसले का तो तसव्वुर ही नहीं है कि माल हलाल क्या है हराम क्या है, इसका तो तसव्वुर ही नहीं है। अल्लाह करे कि हमारे मुल्क को कोई गैरतमंद दीनदार मुतदय्यन रहम दिल हुक्मरान नसीब हो जाए जो कुरान सुन्नत की हया करते हों, कुरान हदीस का निज़ाम नाफिज करे, रब की धरती पर रब का निज़ाम लेकर के आए। अल्लाह हमें वो खिलाफत रास्ता की ठंडी बहारें नसीब फरमाए। अब तो वो सारा कुछ जो है वो सिर्फ किताबों में ही हम पढ़ते हैं और अपने सीनों को ठंडा करते हैं, लेकिन हमेशा से इस बात की तड़प महसूस होती है जब भी कोई कलिमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की गोद से पलता बढ़ता नौजवान है 12-13 साल की उम्र में शऊर की उम्र को पहुंचता है, तो वो कहता है कि यार ये निज़ाम तो सिर्फ किताबों में है जो हम सुनते हैं या खुतबों में है, हकीकत में हमें ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता, क्या मसला है? तो कहतुर रिजाल है, ऐसे लोग जो कि कुरान सुन्नत से मोहब्बत करते हैं, उस निज़ाम को पसंद करते और इतनी कुर्बानियां देकर के लाखों लोगों की जानों का नजराना देकर के ये किता अर्जी लिया था, ये जमीन का टुकड़ा लिया था, सिर्फ इसलिए लिया था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का निज़ाम इसके ऊपर नाफिज हो, इसके ऊपर सरमायादाराना निज़ाम नहीं होगा, कम्युनिज्म नहीं होगा, अमीर अमीर तर गरीब गरीब तर हो ऐसा नहीं होगा, गरीबों का खून चूसा जाएगा ऐसा नहीं होगा, और दीन इस्लाम का जो सही जो तसव्वुर है मुसावात का अदल का वो यहाँ पे नाफिज होगा। बट अनफॉर्चुनेटली क्या करें कि वो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखने की हद तक है और जमीन के ऊपर ग्राउंड रियलिटीज में उसका नामो निशान तक मौजूद है। हर एक दफ्तर में रिश्वत का निज़ाम मौजूद है, इल्ला ये कि शायद कुछ लोग ऐसे हों जिन्होंने अपने दामन को साफ रखा है। हर जगह पे रिश्वत है, हर जगह पे सूद है, चोर बाजारी है, डाका है, लोगों के हकूक को मुख्तलिफ अंदाज में गसब किया जाता है और ताकत जो है सिर्फ उसी की बात चलती है, जो कमजोर है उसकी कोई सुनवाई नहीं होती। अनफॉर्चुनेटली ये निज़ाम है, दुनिया हम पर हंसती है कि भाई ये इस्लाम था, ये नजरिए के बुनियाद पर तुमने लिया था। ज़ाहिर है लोगों ने तो ओवरऑल रिफ्लेक्शन को देखा, मगरिब है पूरी आबोताब के साथ जिस निज़ाम का वो दावा करते हैं वो दुनिया को दिखाते हैं। कोई बंदा उनके एयरपोर्ट पे लैंड करता है उसको पता चलता है कि यार जो वैल्यूज का ये दावा करते हैं ये मौजूद है यहाँ पर, लेकिन हम जिस चीज का दावा करते हैं लोग थू थू करते हैं, नफरत करते हैं, हमारे एयरपोर्ट से उतरते हैं, हर तरफ मुल्क में जाते हैं गंदगी है, लोगों ने जेबों के ऊपर नजर डाली हुई, हर चीज की कीमतें डबल ट्रिपल है, हर बंदा मौका परस है वफात परस है, और जुमा में और ईदों में भी रश लगा हुआ, बड़े बड़े इज्तिमाओं से भी भरपूर है। वो कहते हैं इनका दीन और इनकी अमल दोनों में जमीनों आसमान का फर्क है, ये चक्कर क्या है, क्या इनका दीन झूठे हैं या ये लोग झूठे हैं, माजल तो असल बात क्या है? तो ये हमारे कुछ मसाइल हैं, अल्लाह करे कि ये हल हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे रिजाल ऐसे अफराद पैदा कर कि जो सही माने में जो इस्लामी अखलाकियात हैं जो कवानी हैं उनके ऊपर इस कौम को जो है वो खड़ा कर दे। तो शेव अलैहिस्सलाम भी अपनी कौम की इस्लाह फरमाए, तो नाप तोल में कभी फरमाया कि जबकि कौम नाप तोल की कमी के अंदर मुबतला होती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत सब्जा बंद कर देता है, रातों रात में एकड़ों की एकड़ों की फसलें जो है वो लेट जाती है जमीन के ऊपर, तेज हवा आंधी आती है और पता चलता है कि मुल्क के अंदर इस साल कहत पड़ जाएगा और गंदम को खाने पीने की अशिया को जिसके लिए ये मुल्क खुद जाना जाता है खुद कफील है, अब वो चीजें जनाब बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ेगी। अब इससे बड़ा लम्हा फिक्रिया क्या हो जाए, क्या हो सकता है हमारी सुस्ती का और दीन से दूरी का। तो उनकी कौम इस बीमारी के अंदर मुबतला थी ना तोलमी की, सूरत मुतफिफीन कह रही है वही मुतफिफीन हलाकत ऐसे लोगों की, अल्लज़ीने ज़क़्तालू अला नासी अस्सुफ जब लोगों से लेते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं, और वही ज़क़ालू मवज़नुन युख़सिरुन जब देने की बारी आती है युख़सिरुन तो उसमें खसारा डाल देते हैं किसी न किसी बहाने से। इवन दे बेमानी के अंदर इतनी तरक्की कर चुके हैं कि जो आलात हैं पैमाइश के, जो आलात हैं वजन के, उनका अपना वजन ही कम रखा होता है इस कदर कि ऊपर तो लिखा होगा 1 kg या 2 kg लेकिन असल में तो उसका वजन वो है ही नहीं। तो जब निचले तबके से इस तरह से ऊपर की तरफ ये जा रही है तो हम ऊपर वालों से क्या है बेईमानी का रोना रोएंगे। उनकी कौम के अंदर ये बीमारी थी, शुभ सत को समझा रहे बला तुम खसन्नास अशिया लोगों से उनकी चीजों के बारे में जुल्म और ज़्यादती मत करो। ये लोग करते कहते कि जो लोग दूसरे शहरों से आ रहे हैं तो उनको इस मंडी का भाव तो मालूम नहीं, रेट मालूम नहीं,
और वैसे ही हमारे में से 90-95% जो ताजर कम्युनिटी है वो इस मसले से वैसे ही वाकिफ है। ओवरऑल हमारी ताजर कम्युनिटी दीन को सीखती कहा है। सैयदना उमर फारूक अज़लम के जमाने में तो पाबंदी थी कि भाई तूने ठेला भी लगाना ना, पहले फलां के पास जा, वहां से फिकी मामला देख के आ, पढ़ के आ, समझ के आ, कौन सी डील जायज है, कौन सी चीज जायज है, कितना मुनाफा ले सकता है, कितना मुनाफा नहीं ले सकता। हमारे यहाँ कौन सी सर्टिफिकेशन है? बस पैसा होना चाहिए, जाओ बैंकों से लोन लो, सूद पे पैसे लो और अपना प्लाजा बना लो और उनको किराए पे दे दो। सीधा सीधा फार्मूला है, क्या चीज हलाल है, क्या चीज हराम है। मौलवी साहब के पास जाने की हमें जरूरत ही नहीं है, ये तो फिरकों में बटे हुए। तो हमारा दीन के साथ तिजारत के मामलों में कोई ताल्लुक ही नहीं। अब ये लोग करते क्या थे कि जो लोग बाहर से अजनबी आ रहे हैं कोई खरीदो फरोख्त के लिए, तो ये उनको मार्केट तक रसाई नहीं देते थे ताकि उनको सही वाला मुनाफा मिल सके, बाहर से उनको लपेट लेते थे। हुज़ूर पाक अलैहि वसल्लम ने 14 साल पहले फरमा दिया था कि भाई शहरी की देहाती के साथ बैठ जायज नहीं। क्या मतलब कि जो शहरी है वो पहले से बाहर चला जाए और देहाती आ रहे और उसको तो वहां के रेट का मालूम नहीं है, तो उसको कहीं खसारा ना हो जाए रास्ते में उससे लेके, तो उसको वापस भेज दे। नहीं भाई, उसको वहां पहुंचने दें, उसको हकाइक का पता होने दें कि मार्केट के ट्रेंड्स क्या हैं, यहाँ पे चीजों की असल कीमत क्या है, किस चीज की क्या कॉस्ट है, किस चीज की क्या डिमांड है, उसको यहाँ से फेमिलियर होने दें, तेजी मत दिखाएं। तो ये लोग ऐसा करते थे कि रास्ते में बैठ जाते थे और अगर तो कोई बंदा धोखे में नहीं आ रहा तो उसको वहीं से वापस भेज देते थे। जाहिर है अपने शहर में ना दाखिल होने देना ये उनकी ज्यूरिसडिक्शन में आता था, कहते थे नहीं बस आप इधर से जाएंगे। अब उस बंदे को ये तो था कि यार इतना माल में लेके आऊं वापस लेके जाऊं। फरमाया कि भाई ऐसे ना करो, ये लोगों की हक तलफी वला तुफसिदु फिल अर्ज़ बाद इस्लाहिया, और जमीन के अंदर फसाद मत फैलाओ बाद इस्लाहिया, उसकी इस्लाह के बाद, यानी अल्लाह ने तुम्हें सारा कुछ दे दिया और तुम उसके अंदर फसाद फैला रहे। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम मोमिन हो जाओ, ईमान ले आओ। वला तक़उदु बिकुल्लि सिरातिन तुईदूना, और तुम ना बैठो हर रास्ते के अंदर, तुईदूना व तसुद्दूना, कि तुम लोगों से वादे दिलाते हो और उन लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते हो। मन आमन भी, कुछ लोग ऐसे हैं जो दावत और तबलीग के घर से मेरे पास आते हैं, सीखने सिखाने के घर से मेरे पास आना चाहते हैं, तुम उनको भी रोकते हो। मतलब होना है इवजा, तुम अल्लाह के रास्ते के अंदर कजी तलाश करते हो। बस करो इसको, तुम याद करो उस वक्त को जब तुम थोड़े थे, फकस सरफ, अल्लाह ने तुम्हारी आबादियों को फैला दिया। वन जुरो, और तुम देखो कई फका नायक मुफसिदीन, कैसा रहा अंजाम मुफसिदीन का, फसाद फैलाने वालों का अंजाम कभी भी अच्छा नहीं होता। इनका तवाइफा तुम इनको मानो, अगर तुम में से कोई एक ग्रोह ऐसा पैदा हो गया है, बिल्लज़ी उर्सिल तो भी, जो कि मुझ पर ईमान लेके आया है, जो मेरी तरफ भेजा गया है, वह तो आई फतल लम युमिन, और एक ग्रोह ऐसा है लम युमिन, जो ईमान नहीं लेके आया, फसबिरो, तुम सब्र करो, हत्ता यहकुम अल्लाह बैनना, यहां तक कि अल्लाह फैसला कर दे हमारे दरमियान, वह हुवा खैरुल हाकिमीन, और वह बेहतरीन फैसला करने वाले। ये है शुएब अलैहिस्सलाम की कहानी। इंशाअल्लाह रसूल कल जब नवे पारे का आगाज होगा तो वहां से पर उनकी कौम ने क्या जवाब दिया उसका तज़किरा होगा। अल्लाह बोले जिसमें नसीफा।